कल रात से मुझे बहुत ज़्यादा हिचकियाँ चली जा रही है। पता नहीं कौन याद कर रहा है मेरे को। तो जो भी याद कर रहा है प्लीज़ कम याद करे। बट मेरे को लग रहा है ये साइड इफ़ेक्ट है, क्योंकि पिछले साइकिल में मेरे बहुत हिचकियाँ चली थी 2-3 दिन। अगर किसी के पास इसका कोई इलाज है तो प्लीज़ कमेंट में बताएँ। और पानी पी के तो मैंने बहुत बार ट्राई कर लिया, बट पानी पीने से शॉर्ट टाइम के लिए हिचकियाँ रुक रही है, फिर उसके बाद वापस चालू हो जाती है। तो किसी के पास इसका और कोई इलाज है तो प्लीज़ कमेंट में बताएँ। थैंक यू फॉर ऑल योर सपोर्ट।